नेचर द्वारा बनाई गई दुनिया में अब तक की सबसे गजब चीजें हैं। देखो ये पत्थर पहाड़ से टूटने के बाद भी जिंदा है क्योंकि नेचर ने इसमें जान डाल दी और इस पत्थर के अंदर से निकला ये पेड़ जो कि आज भी हरा भरा है। नंबर 2, ये दुनिया की ऐसी चीज है जो सूरज की रोशनी पड़ते ही जहरीली गैस छोड़ने लगता है जो ह्यूमन बॉडी के लिए काफी ज्यादा खतरनाक होती है। नंबर 3 दोस्तों, ये एक ऐसा पौधा है जो कि बिल्कुल बच्चे के लिप्स की तरह दिखता है और ये देखने में कितना ज्यादा क्यूट लगता है, जिसमें हंसते मुस्कुराते बच्चों के लिप्स साफ साफ दिखाई देते हैं।